जय नमस्कार साथियों। स्वागत साथी अपने YouTube चैनल पे। और दोस्तों इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले साथी जिस वैकेंसी के बारे में आप लोग यहाँ पे देखते हैं, जो कि आपका असम राइफल यानी बात किया है तो असम राइफल की तरफ से नोटिफिकेशन कुछ जारी किया गया। ठीक है, जो भी साथी को असम राइफल का टारगेट ले चुके हैं कि इस बार हमारा सिलेक्शन असम राइफल के अंदर हो जाए साथी, तो ये वीडियो को आप शुरू से लेकर अंत तक देखना। एक एक चीज आपके लिए बहुत ही जबरदस्त तरीके से यहाँ पे आपको बताने वाले हैं। ठीक है, किस तरीके से यहाँ पे आपको अप्लाई करना साथी और कौन कौन से बच्चे एलिजिबल है इस भर्ती में अप्लाई करने के लिए, सारा प्रोसेस आपको इस वीडियो के माध्यम से आपको बताने वाले हैं। जो बच्चे वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देख ले तो ना गारंटी देते हैं आपका सिलेक्शन इस बार असम राइफल के अंदर कोई नहीं रोक सकता, चाहे राइफलमैन का हो साथी, चाहे वो राइफल ओमेन का हो। ठीक है, यहाँ पे दोस्तों बहुत ही जबरदस्त तरीके से आप सभी को मौका दिया जा रहा है साथी, अगर आप सिंपल 10वीं या फिर 12वीं पास बच्चे कर रखो तो। ठीक है, तो चलिए हम एक एक पॉइंट आपको बताने वाले साथी, कैसे अप्लाई करना, किस तरीके से अप्लाई करना साथी, इसका ऑफिस लिंक कहां पे मिलेगा, सारा प्रोसेस आपको बताने वाले इस वीडियो के माध्यम से। ठीक है, तो चलिए हम लोग कंटिन्यू शुरू करते हैं साथी। बट इससे पहले बता दें साथी कि जो भी बच्चे अभी तक हमारी वीडियो को लाइक नहीं किए तो फटाफट वीडियो को लाइक कीजिएगा। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथी नोटिफिकेशन ऑल पे दबा के रखिएगा। जो भी अपडेट आती है साथी यहाँ पे असम राइफल से रिगार्डिंग, वो सारे अपडेट आपको यहाँ पे इस चैनल पे स्टेप बाई पॉइंट टू पॉइंट यहाँ पे आपको बताई जाती है। ठीक है, और बच्चे अभी तक बता दिया जाए कि जितने बच्चे अभी तक हमारे व्हाट्सएप और टेलीग्राम से नहीं जुड़े तो जाके जुड़िएगा, लिंक आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया, जहां से इजीली अप्लाई कर सकते हो और बहुत ही जबरदस्त तरीके से फाइनल सिलेक्शन ले सकते हो असम राइफल्स के अंदर। ठीक है, चाहे वो राइफल मैन का हो, चाहे वो राइफल वोमेन कांस्टेबल का हो। ठीक है, एक एक तरीका आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट तरीके से आपको बताई जा रही है। तो चलिए कंटिन्यू शुरू करते हैं साथ ही, एक एक तरीका आपको बताने वाले हैं। साथ ही बात किया तो असम राइफल में अगर आप फाइनल सिलेक्शन लेना चाहते हो तो इसके बारे में डिटेल आपका जानना बहुत ही ज़्यादा जरूरी है। ठीक है, कि क्या क्या इसमें अपडेट आई है और कौन कौन से बच्चे यहाँ पे अप्लाई करते हैं, क्या क्या जरूरी डॉक्यूमेंट, बहुत ही सारा चीज़ आपको बताएंगे। साथ ही सबसे पहले तो यहाँ पे सिलेक्शन प्रोसेस को लेकर बात करें कि जितने बच्चे असम राइफल का तैयारी करें उन सभी बच्चों से रिक्वेस्ट है कि जाकर सबसे पहले हमारे वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट तरीके से यहाँ पे आपको बताने वाले हैं। साथ ही यहाँ पे एग्जाम पैटर्न, एग्जाम सिलेबस को लेकर बात करने वाले कि क्या आपका एग्जाम पैटर्न, एग्जाम सिलेबस रहने वाला है। साथ ही यहाँ पे डॉक्यूमेंट को लेकर बात करने वाले क्या क्या जरूरी डॉक्यूमेंट लगने वाले हैं, एक एक पॉइंट बताएंगे। कहीं भी आपको दिक्कत होगी तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताने का प्रयास कीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे हम लोग बात करेंगे साथ ही फिजिकल को लेकर कि असम राइफल का जो फिजिकल होगा वो किस तरीके से कंडक्ट करवाई जाएगी, एक एक सारी तमाम बातें आपको बताई जा रही है। दोस्त अगर वीडियो पसंद आई तो साथ ही वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और बहुत सारे बच्चों का तो यहाँ पे एज में डाउट रहता है साथ ही कि ओवर एज हो चुका है, क्या हम इस भर्ती में अप्लाई कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे, तो बता दें साथ ही बिल्कुल आप अप्लाई कर सकते हैं। बस आप कंडीशन है कि अगर आप एसटी एससी ओबीसी कैटेगरी के अंदर आते हो तो वीडियो को आप शुरू से लेकर अंत तक देख लेना और एक एक तरीका समझ लेना साथी, और एक एक बात समझ लेना कि यहाँ पे किस किस पॉइंट में आपको एक्स्ट्रा बेनिफिट मिलने वाली है। साथ ही अगर अभी तक हमारी वीडियो को आप लाइक नहीं तो फटाफट वीडियो को लाइक करेंगे। अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन ऑल पे दबा के रखिए। हम आपको बार बार रिक्वेस्ट करें साथी, क्योंकि आपका सिलेक्शन के लिए दोस्तों यहाँ पे बहुत ही बेहतरीन तरीके से आपका जबरदस्त मौका लेकर आ चुके हैं असम राइफल्स के अंदर। ठीक है, तो चलिए कंटिन्यू शुरू करते हैं। सबसे पहले तो दोस्तों यहाँ पे हम आपको बताना चाहेंगे दोस्त क्या असम राइफल के साथ ही राइफलमैन की तरफ से भर्ती को जारी किया गया दोस्तों। इसमें सिंपल 10वीं पास बच्चों के लिए जबरदस्त मौका दिया जा रहा है। साथ ही इस बार टारगेट 2026 में बहुत सारे बच्चों का है कि असम राइफल्स के अंदर सिलेक्शन लेने का। ठीक है, अगर आपका टारगेट है तो जाइए फटाफट हमारे व्हाट्सएप टेलीग्राम इसका ऑफिशियल लिंक दिया गया अप्लाई करने का, जहां से आप इजीली अप्लाई कर सकते हो। ठीक है, साथ ही अभी ऑनलाइन फॉर्म साथ ही शुरू आवेदन हो चुका है यहाँ पे राइफलमैन और राइफल वुमेन का जो है जीडी का भर्ती। ठीक है, अगर आप अप्लाई करना चाहते हो तो आपके लिए जबरदस्त मौका दिया जा रहा है। साथ ही यहाँ पे देखते हैं ओपन रैली भर्ती 2026 के लिए। यहाँ पे राइफलमैन जीडी के लिए बात किया तो इस भर्ती को साथी जो ऑर्गेनाइज करेगा साथी कौन करेगा हम आपको आगे वीडियो में बताएंगे। वीडियो को आप अंत तक बने रहना, एक एक तरीका आपके लिए बहुत ही जबरदस्त आपको बताने वाला है स्टेप टू स्टेप। ठीक है, साथ ही पे 95 पोस्ट में अप्लाई ऑनलाइन होने वाला है दोस्त। और यहाँ पे बता दिया जाए कि जो भी बच्चे अप्लाई करना चाहते हो तो जाइए फटाफट हमारे व्हाट्सएप और टेलीग्राम को ज्वाइन कीजिए, लिंक आपको नीचे बायो में दिया गया है। साथ ही याद रखिएगा दोस्तों यहाँ पे जो भी बच्चे को कंफ्यूजन हो आप डायरेक्ट डीएम कर सकते हो, साथ ही हमारे कमेंट बॉक्स में एक एक तरीका बता दिए हैं। ठीक है, असम राइफल का साथ ही जीडी भर्ती साथ ही यहाँ पे बात किया जाए तो इस भर्ती को जो ऑर्गेनाइज करेगा साथ ही डायरेक्टोरेट जो कि आपका असम राइफल की तरफ से ऑर्गेनाइज किया जा रहा है। ठीक है, बच्चे यहाँ पे बात किया जाए जो पोस्ट रहेगा साथी असम राइफल का राइफल मैन ओमेन और राइफल वोमेन का जो है जीडी का पोस्ट होगा, इसमें 95 पोस्ट में यहाँ पर अप्लाई होने वाला है। ठीक है दोस्तों, ये एडवर्टाइजमेंट नंबर रहेगा साथी जो इसी ब्रांच से होने वाली है। ठीक है, यहाँ पे सिलेक्शन जॉब टाइप की बात करें साथ ही गवर्नमेंट जॉब का टाइप होगा। सैलरी भी आपका 7th पे कमीशन आपका मिलने वाला है। क्वालिफिकेशन को लेकर बात करें तो सिंपल 10वीं पास मांगी जा रही है। ठीक है, बच्चे यहाँ पे बात करें एज को लेकर तो यहाँ पे देखते हैं 18 से 28 साल तक आपका जो जनरल ओबीसी के अंदर आते हो तो आपको लिए जबरदस्त मौका आप सभी को दिया जा रहा है। साथ ही एज में रिलैक्सेशन की बात करें तो यहाँ पे 33 साल से यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। साथ ही अगर आप यहाँ पे ST SC है तो ठीक है, अगर जनरल ओबीसी से और 18 से 28 साल तक बच्चे अप्लाई कर सकते हो। बात करेंगे साथ यहाँ पे अप्लाई मोड का तो यहाँ पे ऑनलाइन मोड पे अप्लाई होगा साथ ही। और यहाँ पे बात किया जाए इसका ऑफिशियल वेबसाइट का तो असम www.assamrifles
assamrifles.gov.in से जाके आवेदन कर पाइएगा। दोस्तों अगर आप यहाँ से नहीं कर पाए तो जाइए फटाफट हमारे व्हाट्सएप और टेलीग्राम को ज्वाइन कीजिए, साथ ही वहाँ पे आपको स्पेशल लिंक दिया गया है जहाँ से आप इजीली अप्लाई कर सकते हो। ठीक है, याद रखिए दोस्तों, यहाँ पे बात किया जाए तो यहाँ पे देखते नंबर पोस्ट की यहाँ पे बात किया जा सकती है। तो यहाँ पे देखते जो कि आपका 2 पोस्ट यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। पहला पोस्ट आपका राइफल मैन का होगा जो जीडी के लिए होगा, राइफल वोमेन का दूसरा पोस्ट होगा जो जीडी के लिए ही होगा। ठीक है, तो कौन सा पोस्ट में आप अप्लाई करना चाहते हो साथ ही आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताने का प्रयास कीजिएगा। गर्ल्स एंड बॉय दोनों बच्चों के लिए शानदार ऑफर आप सभी को दिया जा रहा है यहाँ पे दोस्तों 2026 में। ठीक है, साथ ही कौन से पोस्ट में कौन से कैटेगरी में कितने कितने पोस्ट आप यहाँ पे देख सकते हो, बहुत ही बेहतरीन तरीके से यहाँ पे आपको बताई गई। ठीक है, अगर आप चाहते हो कि इसका नोटिफिकेशन हमारा फुल मिल जाए तो हमारे व्हाट्सएप टेलीग्राम से जो भी बच्चे जुड़ चुके हैं वो सभी बच्चों को ये नोटिफिकेशन मिल चुका है। अगर आप नहीं जुड़े तो जाके जुड़िएगा, लिंक आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। ठीक है, साथ ही यहाँ पे अप्लाई मोड के बारे में बात किया है तो यहाँ पे देखते हो जो कि आपका ऑनलाइन मोड पे अप्लाई होने वाला है। साथ ही अगर आप बात के किसी भी कोने से साथी तो घर बैठे ऑनलाइन अप्लाई करने वालों। ठीक है, साथ ही यहाँ पे पूछा गया हु कैन अप्लाई, यानी कौन कौन से बच्चे अप्लाई कर सकते हैं। तो ऑल इंडिया का जॉब है साथी जिसके अंदर महिला एंड पुरुष बात किया जाए तो यहाँ पे मेल एंड फीमेल दोनों ही बच्चे अप्लाई करने के लिए एलिजिबल हो चुके बच्चे। अगर आप टारगेट है 2026 सिलेक्शन का तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही जबरदस्त है, वीडियो को अंत तक देखना। साथ ही जो बच्चे को समझ में ना आए तो दोबारा वीडियो को देख लेना, और अभी तक हमारे वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है कि आप चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा ताकि आपको बहुत ही जबरदस्त तरीके से इस बार फाइनल सिलेक्शन हो सके। ठीक है, चलिए दोस्तों बताते हैं यहाँ पे एक जॉब लोकेशन एग्जाम सेंटर का। तो यहाँ पे देखते हैं जो कि आपका ऑल इंडिया का होने वाला है। साथ ही अगर आप बात करें किसी भी राज्य से तो घर बैठे ऑनलाइन अप्लाई करते हैं। तो यहाँ पे सैलरी की बात करें तो 25,500 से लेकर आपका यहाँ पे देखते हैं जो कि आपका 69,100 रुपये तक जो कि आपका सैलरी मिलने वाले। साथ ही जो बच्चे फाइनल सिलेक्शन ले लेते हो शानदार सैलरी भी आपको प्रोवाइड किया जाएगा। ठीक है, यहाँ पे दोस्तों बात करने वाले साथ एप्लीकेशन फी के बारे में। तो अनरिजर्व कैटेगरी जनरल ओबीसी यहाँ पे आप लोग देखते हैं जबरदस्त तरीके से यहाँ पे आपको सिलेक्शन दिलाएगी। अनरिजर्व कैटेगरी जनरल ओबीसी से तो यहाँ मात्र आपको 100 रुपये का चार्ज आपको मांगी जा रही है। अगर आप एसटी से फीमेल कैटेगरी के अंदर आते हो तो यहाँ पे कोई भी चार्जेज आपको नहीं मांगी जाएगी। ठीक है दोस्तों, याद रखिए यहाँ पे डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड, नेट बैंक या बैंक चालान के थ्रू आप पेमेंट को इजीली कर पाएगा और जबरदस्त तरीके से आप फाइनल सिलेक्शन ले सकते हो। ठीक है, तो एक एक चीज़ आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट तरीके से आपको बताई जा रही है। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को शेयर भी करना है जो बच्चे सिलेक्शन लेना चाहते हो आसाम राइफल के अंदर। ठीक है, याद रखिए दोस्तों एज को लेकर बात किया है तो एज में क्या होना चाहिए, सकते एज छूट आपको मिलेगा कि नहीं मिलेगा, सारी बातें आपको बताने वाले। ठीक है, सबसे पहले तो बात करें साथ यहाँ पे जनरल वालों के लिए 18 से 28 साल तक आप कहे तो अप्लाई कर पाइएगा। अगर आप ओबीसी से तो 18 से 31 साल तक, एसटी तो 18 से 33 साल तक के सभी बच्चे अप्लाई कर सकते हो। वहीं दोस्तों बात करने वाले कि 1 जनवरी 2026 तक जो भी बच्चे का 18 साल हो चुका है वो सभी बच्चे इस भर्ती में अप्लाई कर सकते हो। ठीक है, सारी तमाम बातें आपको बताई जा रही है। दोस्तों यहाँ पे एज में रिलैक्सेशन की बात की तो ST SC ओबीसी वालों के लिए एज में रिलैक्सेशन यहाँ पे आपको दिया जा रहा है। दोस्तों बता दें यहाँ पे दोस्तों अगर आप सिलेक्शन चाहते हो तो ST वालों के लिए 5 साल का, ओबीसी वालों के लिए 3 साल का एक्स्ट्रा छूट भी आपको दिया जा रहा है। दोस्तों आप बताइएगा कि आपका डेट ऑफ बर्थ क्या है, आप कौन से कैटेगरी के बच्चों, साथ ही आपका ओवर एज कितना हो चुका है। आप कमेंट बॉक्स में सारी चीज बताने का प्रयास कीजिएगा ताकि हम और भी डिटेल में बता सके आपको बहुत ही बेहतरीन तरीके से। ठीक है, साथ ही यहाँ पे बात करें फिजिकल को लेकर कि आसाम राइफल का जो है जीडी का जो फिजिकल होगा साथ ही 2026 वालों के लिए किस तरीके से कंडक्ट होगा। तो यहाँ पे आप लोग देखते हैं जो कि आपका मेल और फीमेल दोनों बच्चों के लिए बात किया है तो मेल बच्चों के लिए 170 सेंटीमीटर का हाइट मांगी जा रही है, लड़कियों की बात की तो 157 सेंटीमीटर का हाइट मांगा जा रहा है। साथ ही अगर बात किया है तो हमारे जितने बच्चे हमारे नॉर्थ इंडिया के रहने वाले बच्चों साथ ही तो मेल बच्चों के लिए 165, लड़कियों की बात करें तो 150 सेंटीमीटर का हाइट मांगी जा रही है। ठीक है, तो एक एक तमाम सारी बातें आपको बताई जा रही है। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आ रही है तो साथ ही वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। ठीक है दोस्तों, आपके लिए जबरदस्त मौका आप सभी को दिया जा रहा है। आपको नहीं पता है कि हमारे कौन सा जाना है तो अपना डिस्ट्रिक्ट और स्टेट का नाम हमें कमेंट बॉक्स में बताने का प्रयास करेंगे। साथ ही यहाँ पे बात करें रनिंग के बारे में, चाहे वो मेल और फीमेल दोनों बच्चों के लिए एक एक तरीका आपको बताएंगे। साथ ही मेल बच्चों के लिए बात किया जाए अगर आप हमारे लद्दाख के रहने वाले बच्चे तो 2.4 किलोमीटर का दौड़ होगा जो कि आपको 12 से 14 मिनट का आपको समय दिया जाएगा अकॉर्डिंग टू साथ ही आपका एज। ठीक है, साथ ही यहाँ पे बात करने वाले साथ ही फीमेल वालों के लिए बात किया है तो यहाँ पे देखते हैं जो कि आपका 1.6 किलोमीटर का दौड़ जो कि हमारे बच्चे में फीमेल है और लद्दाख के रहने वाले तो साथ ही अकॉर्डिंग के हिसाब से यहाँ पे आपको समय के अकॉर्डिंग साथ यहाँ पे और एज के अकॉर्डिंग भी यहाँ पे आपको रनिंग का टाइमिंग दिया जा रहा है। ठीक है, बच्चा बताना कि आपका रनिंग टाइमिंग क्या है, कितने समय में आप कितना रनिंग कर पाते हो। ठीक है, साथ ही यहाँ पे बात करें कि असम राइफल का जीडी भर्ती साथ ही इसमें 2026 वालों के लिए क्या क्या जरूरी डॉक्यूमेंट लगने वाली है तो एक एक चीज आपके लिए बहुत ही जबरदस्त तरीके से आपको बताने वाले हैं। यहाँ पे दोस्तों देखते हैं जो कि आपका 5 डॉक्यूमेंट आपके पास होना चाहिए। अगर ये 5 डॉक्यूमेंट है तो आपके लिए बहुत ही जबरदस्त तरीके से यहाँ पे आपको सिलेक्शन दिलवा सकते हैं। सबसे पहले तो दोस्तों यहाँ पे फोटो सिग्नेचर होगा साथ ही जो कि लाइट कलर का बैकग्राउंड फोटो होगा। फिर आपका एजुकेशन सर्टिफिकेट सिंपल 10 के पास है तो उसका सर्टिफिकेट लगाइएगा। कास्ट सर्टिफिकेट, डोमिसाइल सर्टिफिकेट और आइडेंटिटी प्रूफ के लिए बात किया जाए तो आधार कार्ड, पैन कार्ड, वोटर ID कार्ड या फिर आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस है तो भी आप इस भर्ती में अच्छे से अप्लाई कर सकते हो, जबरदस्त तरीके से सिलेक्शन ले सकते हो इस बार असम राइफल्स के अंदर। ठीक है, तो एक एक पॉइंट आपको बता रहे दोस्तों। अगर वीडियो पसंद आ रही तो साथ ही वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। अगर साथ ही आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ ही नोटिफिकेशन ऑन पे कर लेना ताकि जो भी अपडेट आती है साथ ही असम राइफल्स रिगार्डिंग वो सारी अपडेट आपको इस चैनल पर अपडेट कर दी जाती है। ठीक है, तो एक एक पॉइंट आपके लिए बताने का प्रयास करें। साथ ही अगर कहीं भी दिक्कत हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताने का प्रयास कीजिएगा। साथ ही एग्जाम पैटर्न, एग्जाम सिलेबस को लेकर बात करें तो कोई भी एग्जाम पैटर्न, एग्जाम सिलेबस नहीं होगा, बिना एग्जाम का आपका यहाँ पे सिलेक्शन रहने वाली है असम राइफल्स के अंदर।
याद रखिए दोस्तों, बात की जाए सिलेक्शन प्रोसेस को लेकर तो यहाँ पे देखते हैं जो कि आपका 5 प्रोसेस यहाँ पे आपको बहुत ही बेहतरीन तरीके से क्वालिफाई करना पड़ेगा। पहले बात करते हैं यहाँ पे सभी बच्चों को शॉर्टलिस्टेड किया जाएगा। जो बच्चे शॉर्टलिस्टेड के अंदर आ जाते हैं उसका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, फिर आपका फिजिकल टेस्ट होगा, फिर आपका मेडिकल एग्जाम होगा, फिर आपका फाइनल मेरिट बनेगा। तो ये 5 प्रोसेस जो है जबरदस्त तरीके से आपको क्वालिफाई करना पड़ेगा। दोस्तों अगर आप सिलेक्शन लेना चाहते हो इस बार आश्रम राइफल्स के अंदर तो ठीक है, जबरदस्त मौका आप सभी को दिया जा रहा है। बात करें साथ यहाँ पे एजुकेशन क्वालिफिकेशन को लेकर साथ योग्यता के बारे में तो सिंपल 10 से 12 पास बच्चे जो कोई भी को 9 बोर्ड से पास आउट है तो आपके लिए जबरदस्त मौका दिया जा रहा है। याद रखिए दोस्तों, यहाँ पे जीडी के लिए बात की तो सिंपल 10 पास, राइफल मैन का जो है राइफल ओमेन के लिए सिंपल 10 पास ही मांगा जा रहा है। तो दोस्तों आप कौन से पोस्ट में अप्लाई करना चाहते हो कमेंट बॉक्स में जरूर बताने का प्रयास कीजिएगा। इंपॉर्टेंट डेट को लेकर बात किया जाए तो नोटिफिकेशन 18 दिसंबर को जारी किया जा सकता है और ये 10 जनवरी से अप्लाई होना चालू हो जाएगा और इसका लास्ट डेट की बात की तो 9 फरवरी तक अप्लाई होने वाला है। ठीक है, तो जितने बच्चे अप्लाई करना चाहते हैं साथ ही 9 फरवरी से पहले जरूर कर लेना, क्योंकि दोस्तों इसका लास्ट डेट है 9 फरवरी। इसके बाद साथ यहाँ पे आपका एडमिट का डेट और एग्जाम डेट वो सारा चीज जो है यहाँ पे अवेलेबल कर दिया जाएगा। साथ ही याद रखिए दोस्तों यहाँ पे रैली पीरियड जो होगा साथ ही इसका टेंटेटिव डेट आ चुका है जो कि आपका फरवरी से लेकर आपका मई के बीच में इसका रैली पीरियड भी होने वाली है। ठीक है, तो एक ही चीज आपको बता रहे, साथ ही कहीं भी दिक्कत हो तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताने का प्रयास कीजिए। जो बच्चे अच्छे से अप्लाई करना चाहते हो इस बार रैली में जाना चाहते हो तो जाइए फटाफट हमारे व्हाट्सएप पर टेलीग्राम को ज्वाइन कीजिए, जिसका लिंक आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया। ठीक है, सब इंपॉर्टेंट लिंक को लेकर बात किया सकते हो तो आप देखते हो ऑनलाइन फॉर्म साथ यहाँ पे अवेलेबल किया गया। इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन कैसे अप्लाई करना सकती है स्टेप बाय स्टेप वीडियो और साथ ही बात किया जाए तो इसका ऑफिशियल वेबसाइट आप लोग यहाँ पे देखते हैं assamrifles.gov.in से जाके कर सकते हो। ठीक है दोस्तों, अगर आप यहाँ से नहीं कर पाए तो जाइए फटाफट हमारे व्हाट्सएप टेलीग्राम को ज्वाइन कीजिए, लिंक आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया। ठीक है, और बच्चे अभी बात किया जाए कि जो भी बच्चे अभी तक हमारे वीडियो को लाइक नहीं किए तो फटाफट वीडियो को लाइक कीजिएगा। अगर आप चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ ही नोटिफिकेशन ऑल पे दबा के रखिएगा। जो भी अपडेट आती है साथ ही वो सारे अपडेट आपको इस चैनल पर अपडेटेड कर दी जाती है। ठीक है, तो चलिए दोस्तों मिलते फिर नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ नेक्स्ट नोटिफिकेशन के साथ, तब तक जय हिंद, वंदे मातरम।